अरे अंकल, ये तुमको बांध के कौन रखा है? अरे बेटा हमारा लड़का बांध के रखे हमको। अबे साला विकास तो चूतिया है का? साला इससे बाप को कौन बांध के रखता है? साला एकदम से दिमाग नहीं है तुमको। अरे भाई क्या कर दियो यार, रस्सी काहे खोल दियो, अब इनको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। अरे देवा, जल्दी से पकड़वा लो इनको वरना उड़ जाएंगे। ये कैसे हो गया? अरे नहीं यार, साला तुमको जरूरी था रस्सी खोलने का। क्या तू चिंता मत कर, मैं तेरे पापा को पकड़ के ही रहूंगा। अब जवन हम बताए रहे वही करना है। चुपके से अपन लोग गोड़ पकड़ेंगे और कुछ हो जाए छोड़ना नहीं है।